एक घने और सरसब्ज जंगल में जहाँ ऊंचे ऊंचे दरख्त आसमान से बातें करते थे और रंग बिरंगी चिड़ियाँ मीठी आवाज में गीत गाती थीं, एक ताकतवर और मगरूर शेर रहता था। पूरे जंगल के जानवर उससे डरते थे। इस शेर का नाम शेरू था। शेरू को अपनी ताकत पर बहुत गुरूर था और वो समझता था कि पूरा जंगल सिर्फ उसी की हुकूमत है। इसी जंगल की एक छोटी सी झाड़ी के नीचे एक नन्हा सा चूहा रहता था जिसका नाम मोटू था। मोटू बहुत छोटा था मगर उसका दिल बहुत बड़ा था। वो हमेशा दूसरों की मदद करने की कोशिश करता रहता था। एक दिन शेरू जंगल में घूम रहा था। वो बहुत भूखा था। काफी देर शिकार करने के बाद उसे एक बड़ा हिरन मिला। शेरू ने उसे पकड़ लिया और घास के मैदान में ले जाकर खाना शुरू कर दिया। मगर शेरू का दिल लालची था। उसने सोचा कि ये हिरन मेरे लिए काफी नहीं है, मैं शाम को और शिकार करूंगा। पेट भर जाने के बावजूद उसने बचा हुआ गोश्त छुपा कर रखने का फैसला किया। जंगल के छोटे जानवर दूर से ये मंजर देख रहे थे मगर किसी में इतनी हिम्मत ना थी कि वो कुछ बोल सके। मोटू सब कुछ खामोशी से देख रहा था। उसका दिल उदास हो गया। उसने दिल में सोचा, कितना बड़ा जानवर है मगर दिल से कितना छोटा है। अगले दिन मोटू जंगल में अपने लिए दाने तलाश कर रहा था। धूप तेज थी और जमीन गर्म थी। दाने ढूंढते ढूंढते वो इतना आगे निकल गया कि उसे पता ही ना चला कि वो शेरू की सोने की जगह के करीब पहुंच गया है। शेरू एक घनी झाड़ी के नीचे गहरी नींद सो रहा था। हल्की हवा चल रही थी और पत्तों की सरसराहट से पूरा जंगल खामोश लग रहा था। अचानक मोटू गलती से शेर की दुम पर चढ़ गया। गरा! शेरू गरजा। कौन है? डर के मारे मोटू कांपने लगा। वो लरसती आवाज में बोला, माफ कर दीजिए जंगल के बादशाह, मुझसे गलती हो गई, मैं बहुत छोटा हूँ, मुझे माफ कर दे। शेरू ने मोटू को अपने पंजों में पकड़ लिया और जोर से हंसा। उसकी हंसी पूरे जंगल में गूंज उठी। तो इतना सा चूहा, मैं चाहूँ तो एक झटके में तुझे मार सकता हूँ। लोग क्या कहेंगे कि मैंने तुझे छोड़ दिया? शेरू ने कहा। मोटू ने हिम्मत करके कहा, ए अजीम शेर, जिंदगी बहुत कीमती होती है, शायद कभी मैं आपके काम आ सकूं। ये सुनकर शेरू और जोर से हंस पड़ा। तुम मेरे काम आओगे? तुम जैसे चूहे क्या कर सकते हैं? उसने मजाक उड़ाया। लेकिन उस दिन शेरू का मूड अच्छा था। उसने मोटू को छोड़ दिया। चले जाओ यहाँ से, दोबारा नजर आया तो जिंदा नहीं बचेगा, शेरू ने धमकी दी। मोटू खुशी से वहां से भाग गया, लेकिन उसका दिल शेर के लिए दुआ से भर गया। कुछ दिन बाद जंगल में शिकारी आ गए। वो बहुत चालाक थे। उन्होंने दरख्तों के बीच एक मजबूत जाल बिछाया। ये जाल इतना बारीक था कि दूर से नजर ही नहीं आता था। इसी दौरान शेरू अपने इलाके का चक्कर लगाने निकला हुआ था। गुरूर में मस्त वो आगे बढ़ता चला गया। शेरू उस जाल में फंस गया। उसने जोर से दहाड़ा और जाल तोड़ने की कोशिश की मगर जाल बहुत मजबूत था। जितना वो तड़पता जाल उतना ही सख्त होता चला गया। पहली बार शेरू को जिंदगी में सख्त डर लगा। कोई है, मदद करो। उसकी आवाज कमजोर हो गई। दूर से मोटू ने शेरू की आवाज सुनी। वो डर गया मगर फिर उसे याद आया कि यही वो शेर है जिसने उसकी जान बख्शी थी। उसने दिल में कहा, अब वक्त आ गया है वादा पूरा करने का। मोटू तेजी से दौड़ता हुआ जाल के पास पहुंच गया। शेरू को इस हाल में देखकर उसका दिल भर आया। घबराइए मत शेरू जी, मैं आ गया हूँ, मोटू बोला। शेरू ने हैरत से कहा, तुम वही छोटा चूहा? मोटू ने फौरन अपने तेज दांतों से जाल को काटना शुरू कर दिया। कच कच, आहिस्ता आहिस्ता रस्सियां टूटने लगी। आखिरकार जाल टूट गया और शेरू आजाद हो गया। शेरू की आंखों में आंसू आ गए। उसने मोटू को गौर से देखा और शर्मिंदा होकर कहा, छोटे दोस्त, आज तुमने मेरी जान बचा ली। मैं जिंदगी भर तुम्हारा एहसान नहीं भूलूंगा। मोटू मुस्कुराकर बोला, बड़ा या छोटा होना अहम नहीं होता, दिल का अच्छा होना जरूरी होता है। उस दिन के बाद शेरू बदल गया। वो लालची नहीं रहा। वो इतना ही शिकार करता जितना उसे जरूरत होती। अब वो किसी कमजोर जानवर को तंग नहीं करता था। आहिस्ता आहिस्ता ये कहानी पूरे जंगल में मशहूर हो गई। सब जानवरों ने ये सबक सीखा कि कभी किसी को कमजोर मत समझो, वक्त हर किसी को अहम बना देता है। शेरू और मोटू की दोस्ती जंगल में मोहब्बत और अमन की मिसाल बन गई और यूं वो जंगल हमेशा सुकून और खुशियों की जगह बन गया। कभी किसी को छोटा या कमजोर समझकर नजरअंदाज ना करो, क्योंकि हर किसी में कोई ना कोई सलाहियत होती है।